चलता है। الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسماته والصلاة والسلام على النبي المكرم المفخم المعظم المحترم المتلذذ في روزته بحياته حیات النبی نام برہن و مدلل و مؤید بساتح حججہ و واضح بیناتہ و منکر حیات نبی نازال و مزل و خارج عن اہل سنت و جماعتہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولکن المنافقین لا یفقہون قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نعم الرجل الفقيه في الدين ان احتج اليه نفع وان استغني عنه اغنى النفس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خصلتان لا يجتمعان في منافق حسن سمت ولا فقه في الدين قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقيه واحد اشد على الشيطان من الف عابد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سامعین مختصر وقت کے لیے آپ حضرات کے سامنے مقام امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے۔ ایک بات ذہنوں میں بٹھا لیجئے، جن کو معلوم ہے سو معلوم ہے، اور جن کو معلوم نہیں وہ ذرا توجہ سے سنیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نہ نبی ہیں نہ صحابی ہیں۔ بعض لوگوں نے ہمارے اوپر الزام لگایا ہوا ہے کہ ہم امام ابو حنیفہ کو نبی سمجھتے۔ پسرور تقریر کرنے کے لیے گیا اور وہاں لوگوں نے یہی بات کر رکھی تھی کہ یہ امام صاحب کو نبی مانتے ہیں۔ میں نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو حضرت صدیق اکبر کو نبی مانے، ہمارے نزدیک وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو نبی مانے، حضرت عثمان غنی کو نبی مانے، حضرت علی مرتضیٰ کو نبی مانے، ہمارے نزدیک وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ ہم امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو نہ نبی مانتے ہیں نہ صحابی مانتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا بہت بڑا عالم اور تابعی مانتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا نام، کچھ نام اتفاقی ہوتے ہیں نا، اتفاقی نام۔ ایک جگہ مجھ سے سوال ہوا کہ ابو بکر کا معنی کیا ہے، میں نے ایک عالم سے پوچھا، کہنے لگا اونٹوں والا، میں نے کہا غلط۔ کنواری کا باغ، میں نے کہا غلط۔ کیا معنی ہے؟ میں نے کہا یہ اتفاقی طور پر بھی اسی طرح رکھا گیا، ابو بکر کا معنی ہے موسم بہار کا پہلا پھل، موسم بہار کا، ربیع الاول، پہلی بہار، شجر نبوت پر جو سب سے پہلا پیغمبر کی شاخ پہ پھل لگا اس کا نام ابو بکر تھا۔
नौमान, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का नाम है। नौमान उस बूटी को कहते हैं जिसके तने से भी खुशबू आती है, पत्तों से भी खुशबू आती है, फूल से भी खुशबू आती है, फल से भी खुशबू आती है। ये मैं नहीं कह रहा, इब्ने हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने अल खैरातुल हिसान के अंदर लिखा, नौमान उस बूटी को कहा जाता है। नौमान का दूसरा माना किया नेमतुल्लाहिल उज़्मा, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत को नौमान कहते। और तीसरा माना किया नौमान का, इंसान की रगों में जो खून चलता है, जिसके साथ इंसान की हयात वाबस्ता है, इस रगों के अंदर चलने वाले खून को नौमान कहते। और जिस्म के जिस हिस्से में इस खून की शिरायत नहीं होती उस हिस्से को फालिज हो जाता है, उसे मफलूज कहते हैं। जहां अबू हनीफा की फिका का इनकार होता है हम उसे गैर मुकल्लद कहते हैं, उसे गैर मुकल्लद कहा जाता है। और करामत बता रहा हूँ इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की करामत, जिन लोगों ने इमाम साहब की फिका का इनकार किया, इमाम साहब की करामत है, इमाम साहब की फिका उनके घर में मौजूद है। इमाम साहब की फिका उनके घर में मौजूद है, उनके मदरसों में मौजूद है। अगर वो कहें हम पाकिस्तान से फिका हनफी को निकालेंगे तो मैं कहता हूं पहले जामिया मुहम्मदिया से तो निकाल के दिखाओ। तुम्हारे मदारिस के अंदर फिका हनफी पढ़ाई जा रही है, कुदूरी तुम्हारे मदरसे में पढ़ाई जा रही है जो हमारी फिका की किताब है, कंसब दकायक तुम्हारे मदारिस में पढ़ाई जा रही है, शरा फिकाया तुम्हारे मदारिस में पढ़ाई जा रही है, और हिदायत तुम्हारे मदारिस में पढ़ाई जा रही है। मुल्क पाकिस्तान से तो बाद में निकालना, पहले जरा अपने मदरसे से निकाल के दिखाओ। बोलिए जो लोग इनकार करते हैं फिका उनके घर में, और मजे की बात यह है कि इसके मुकाबले में उन्होंने फिका लिखी थी, इसके मुकाबले में फिका लिखी थी। हम फिका हनफी को क्या कहते हैं, फिका हनफी, फिका बंदे जेड़े तुसी दूर बिठाए ने मैं मजा नहीं आया। अगे वैसे आ जाओ जी, मैं दिल आखदा ने तारा देख के, थले तारा देख के, कुर्सियां तार दे उते ना रखो, बड़ी मेहरबानी। बिजली दी तारा दे उते कुर्सियां नहीं रखनियां, बड़ी मेहरबानी ताड़ी। दरूद पाक पढ़ लो। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ضلع بہاول نگر فقیر والی میں مناظرہ تھا، اور مناظرے سے پہلے ایک صاحب نے میری طرف ترچھی نگاہیں دیکھ کے مجھے کہا، آج فقہ حنفی پر بھی بحث ہوگی۔ मैंने कहा फिका हनफी पर भी होगी, फिका नजदी पर भी होगी। कहता है फिका नजदी का तो वजूद ही कोई नहीं। मैंने कहा तुमने बनाई तो थी, खुदा ने ही बर्बाद कर दी है, मैं क्या करूं, खुदा ने ही बर्बाद कर दी है। हमारी किताब का नाम है फिका, फिका नाम क्या है, फिका। इनकी किताब जो फिका की लिखी है उसका नाम रखा है नुज़ुलुल अबरार من فقہ نبی المختار، حضور کی فقہ ہے۔ ہم نے رکھا فقہ حنفی، انہوں نے رکھا حضور کی فقہ، تو جتنے جھوٹ اس کے اندر بولے ہیں سارے پیغمبر کی طرح منسوب کیے،
जामे आशरफिया में एक तालिब इल्म दाखिला लेने के लिए आया, पुरानी बात है, अब बूढ़ा हो चुका है, उसने खुद खुद मुझे बताया। कहने लगे एक सवाल किया मुमतहन ने दाखिले के लिए, मैंने पूछा, हाँ उसने सवाल किया, मैंने बता दिया, जवाब तो मेरा ठीक था लेकिन मुझे भी शक था कि ठीक है या गलत। तो उस्ताद वो मुमतहन साहब पूछते हैं कि ये जवाब तूने बनाया है ये तेरे उस्ताद का है जिससे पढ़ के आया है? ये आगे से कहता है ये बताओ कि ठीक है या गलत है। वो कहता है नहीं ये बता कि ये तेरा जवाब है या तेरे उस्ताद ने तुझे सिखाया है। ये कहता नहीं बताओ पहले ये बताओ कि ठीक है या गलत। वो अपनी बात पर मुसर, ये अपनी बात पर मुसर। तालिब इल्म आगे से भला क्या कहते हैं, अगर ठीक है तो मेरे उस्ताद ने बताया है, अगर गलत है तो फिर मेरी तरफ से। जहानत का कमाल, अदब का कमाल, गलती को अपनी तरह मंसूब किया और सेहत को उस्ताद की तरह मंसूब किया। अगर सही है तो उस्ताद जी का और गलत है तो, गलत है तो मेरा। तवज्जो करना, हमने फिका का नाम रखा फिका हनफी, अगर इसके अंदर कोई गलती भी है तो हनफियों की तरह मंसूब होगी, नबी की तरह मंसूब। अगर कोई गलती है तो हनफियों की तरह मंसूब होगी, नबुवत की तरह मंसूब नहीं होगी। और इन्होंने रखा मिन नबील, मिन फिकह नबील मुख्तार, किताब लिख के कहते हैं नौसुल अबरार, नेक लोगों की मेहमान नवाजी कर रहे हैं हम, पैगंबर की फिका पेश करके उसके अंदर लिखा है कुत्ते की टट्टी पाक है, ये मेहमान नवाजी हो रही है नेक लोगों की। ये हमारी फिका के मुकाबले में फिका लिखी, अरफुल जादी हमारी फिका के मुकाबले में लिखी, कंजुल दकायक के मुकाबले में कंजुल हकायक लिखी, फतावा आलमगीरी के मुकाबले में फतावा उलमाए हदीस लिखा, जिसकी 13वीं जिल्द के अंदर लिखा कि कुर्बानी 20 दिन जायज है। कुर्बानी पहले तो 3 या 4 का झगड़ा था कि 3 दिन है या 4 दिन, बशीर शाह सवानी ने लिखा है कि कुर्बानी 20 दिन। कितने कितने? अब कुर्बानी के दिन बढ़ा दिए, नमाज को घटा दिया, वितर कितने थे कितने कर दिए? वितर 3 थे, 1 कर दिया। जुमे के बाद 6 रखते थे तिर्मिज़ी शरीफ, जुमे के बाद 6 रखते हैं, 2 कर दिया। तरावियां 20 थी, 8 कर दी। मिनहाजुल मुस्लिमीन वाले ने लिखा है कि 1 रकत पढ़ ली जाए तब भी तरावियां अदा हो जाती, 20 से 8 पर आए, 8 से 1 पर आए, नमाज की बारी आई तो नमाज को घटाते गए, बोटी खाने की बारी आई तो अय्याम को बढ़ाते गए। तो फिका हनफी के मुकाबले में जो इन्होंने फिका लिखी, मैं उसको फिका मनफी कह, कौन सी फिका है? फिका हनफी के मुकाबले में फिका मनफी। एक गैर मुकलद कहता है तुम अपनी फिका को आग लगाओ, हम अपनी को आग लगाते हैं। मैंने कहा तेरी फिका तो है ही आग लगाने के काबिल, मेरी तो चूमने के काबिल है, मैं तो चूमूंगा, अपने सर पे रखूंगा, अपने सीने से लगाऊंगा, उस पर अमल करूंगा, लोगों से करवाऊंगा। और तेरी जलाने के काबिल है, तूने लिखी अब उसका नाम क्यों नहीं लेता, लोगों को बता के हमारी भी एक फिका है, लिख ली थी अब बताते क्यों नहीं, लिख ली थी अब लोगों को कहते क्यों नहीं कि हमारी ये किताब है। लिख लेते हैं बताते नहीं, जिस तरह ममातियों की किताब एक ही दफा छपती है दोबारा छापने की नौबत उनको नहीं। जितनी किताबें एक ही मर्तबा, मैं 2-2 सेट ले लेता हूं, मैनू पता है दोबारा नहीं छपनी, अगर एक सेट गुम हो गया तो मैं फिर कहां से लूंगा। तो जो भी छपती है मैं 2 सेट उसके लेता हूं, उसके 2 नुस्खे ले लेता हूं ताकि कहीं गुम ना हो जाए। तो इनकी किताबें भी अब उनको छपाते नहीं, छुपाते हैं। हमारी कुदूरी छप रही है,
हमारी तालीम उल इस्लाम छप रही है, माला बुद्धा मिन हो छप रही है, फतावा आलमगीरी छप रही है, फतावा तातार खानी छप रही है, शामी छप रही है, हिदायत छप रही है, कंजो दकायक छप रही है, शराविकाया छप रही है, तुम्हारी नोजल उल अबरार छोप रही है। इमाम साहब की करामत नहीं है? इमाम साहब की करामत नहीं है भाई? इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह हज को तशरीफ ले गए, वहां एक आदमी ने कसम उठा ली कि मगरिब से असर तक एक ऐसी इबादत करूंगा जो कायनात में कोई नहीं कर रहा होगा, और अगर ऐसी इबादत न कर सका तो मेरी बीवी को 3 तलाक, मेरी बीवी को 3 तलाक। अब मुफ्तियान के पास गए, किसी ने कहा जिक्र कर तो कोई कहीं कर रहा होगा, तिलावत कर तो कोई कहीं कर रहा होगा, नफल पढ़े तो कोई कहीं पढ़ रहा होगा, तस्बीह करे तो कोई कहीं कर रहा होगा, इबादत वो करनी है जो कायनात में कोई ना कर रहा हो। इमाम आजम के पास गए, इमाम आजम ने उसका बाजू पकड़ा और काबा के मुतवल्ली के पास ले गए, काबे के मुतवल्ली को कहा कि कुछ देर के लिए काबे के तवाफ को बंद कर दिया जाए। काबे को तवाफ को बंद किया गया, इस शख्स को कहा गया काबे का तवाफ कर, वो काबे का तवाफ कर रहा था, मेरे इमाम ने फरमाया ये वो इबादत है कि कायनात के अंदर अकेला तू कर रहा है और कोई नहीं कर रहा, काबा भी एक है तू भी कायनात में और काबा भी कोई नहीं, तेरे अलावा तवाफ करने वाला भी कोई नहीं। एक आदमी ने घर लूट लिया रात को किसी का, और जिसका घर लूटा गया उसने पहचान लिया। अब अगर कोई लूट कर जा रहा हो तो जो लूटने वाला है वो जा रहा है और जिसके लूटे गए ये कह दे कि मैंने तुझे पहचान लिया है, तो बताओ उसका हशर क्या होगा। अगर कोई कह दे कि मैंने तुझे पहचान लिया, तूने मुझे लूटता लिया, मैंने तुझे पहचान लिया है, तो क्या हशर होगा? मेरा ख्याल में काम हो जाएगा, उसने पहचान लिया। चोरों को पता चल गया कि इसने हमें पहचान लिया, कल हमारे नाम बताएगा, उन्होंने पकड़ लिया कि तुझे मारते मारते वरना कसम उठा। उसने कहा कौन सी कसम उठाऊं? कसम ये उठा कि अगर कल हमारे नाम किसी को बताए तो तेरी बीवी को 3 तलाक। उस वक्त के चोरों को भी पता है कि एक वक्त में 3 तलाक के दे दी जाए तो 3 ही होती। उस दौर के डाकू भी जानते थे, चोरों को भी इस मसले का इल्म था कि एक मजलिस में 3 तलाक दी जाए तो। और आजकल बड़ों बड़ों को पता नहीं है, पता है छुपाते। बीवी को तलाक दे दी, जो आता है तलाक देकर ना एक पर तो सटाप नहीं करता ना, 20-25 देकर ला सटाप लहू बराबर एक लहू दे के फिर आ जाता है। और जो आके ये कहे ना कि मौलवी जी मेरी जरा एक तरफ हो के गल सुनो ना, साइड थे समझो बीवी ने तलाक दे किया। मेरा तजर्बा मौली साहब को खसूसी गल कर रही है थोड़े नाल, खसूसी वो तलाक दे किया है, तलाक दे के आया, कितनी दी है? 3। अब कहते कोई निकालो कुछ। हमारे वजीराबाद में एक है, वो 3000 रुपया मांगता है, कभी 5000 मांगता है, कहलाता हनफी है अपने। कहता इतने पैसे दे दो मैं हलाल कर दूंगा, तुम्हारे हलाल कर दूंगा। जो मुफ्ती 3 तलाकों के बाद बीवी के रुजू का फतवा देता है, जब तक ये जिना करता रहेगा इसको भी गुनाह होगा उसको भी गुनाह। पहचान लिया, पहचान ली, कसम उठा ली, उठा ली। इमाम साहब के पास किया, नारे तकबीर, नारे रिसालत, शान सहाबा। इमाम साहब के पास किया, इमाम साहब से जाके कहते हैं हजरत चोर आए थे घर लूट के ले गए, पहचान भी लिए इलाके के हैं, नाम बताऊं तो बीवी को तलाक होती है, नाम भी नहीं बता सकता, किसी तरह पकड़ सकते हो?
फरमाया पकड़ लूंगा। पूरे इलाके के डाकू जमा कर दिए एक हवेली में। इमाम साहब हवेली के दरवाजे पे खड़े हो गए और जिसका घर लूटा गया था उसको भी खड़ा कर लिया। इमाम साहब ने फरमाया जो एक एक कर को निकालूंगा एक एक करके, जो तेरा चोर होगा ना, तो जो तेरा चोर नहीं होगा तू जोर से कह देना, मैं पूछूंगा तेरा चोर है तो कहना नहीं, और जहां तेरा चोर होगा खामोश हो जाना, बोलना नहीं। एक को निकाला तेरा चोर है नहीं, दूसरे को निकाला तेरा चोर है नहीं, तीसरे को निकाला तेरा चोर है चुप। अब तलाक तो तब होगी बोलेगा तो, बात नहीं समझे मुझे, तलाक तो तब होगी कि बोलेगा ना, बोला ही नहीं उसने, बताया नहीं तलाक क्या होगी, अब वो चुप है। इमाम साहब साइड पर करते जा रहे, साइड पर करते जा रहे, एक तरफ करते जा रहे, अल्लाह अल्लाह, चोर भी पकड़े गए, बीवी भी बच गई, घर भी आ गया, लूटा हुआ माल भी वापस आ गया। इस वास्ते इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा गया, हल रईता अभी हनीफा, इमाम अबू हनीफा को तूने देखा? आगे जवाब, इतना जवाब नहीं दिया, नाम रई तो अबा हनीफा, मैंने अबू हनीफा को देखा, इतना जवाब नहीं दिया। फरमाया नाम रई तो रजुलन लौ कल्लम कफी हाज ही सारियत यज अलहा जहबम लक्काम बिहुज्जत ही। ये सामने जो शतून खड़ा है अबू हनीफा, दलाइल से इसको सोने का साबित करना चाहे तो कर सकता था। ये इमाम मालिक का तबसरा, किसका तबसरा है, किसका तबसरा है, किसी गैर मुकल्लद का नहीं, मदीने के अंदर बैठे हुए इमाम, इमाम मालिक का। और इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा गया, इमाम अबू हनीफा के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मन अराद आई यारिफल फिकहा, जो दीन के अंदर गहराई चाहता है, उलूम के अंदर गहराई चाहता है, फल यलसम अबा हनीफा व असहाबहु, अबू हनीफा और उसके शगिर्दों के साथ चिमट जाए, फइन्ना नासा कुल्लहुम इयालुन अलैहि फिल फिका, बाकी सारी कायनात अबू हनीफा की फिका में बच्चे हैं। क्या है ये? इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह का कौल है, इमाम शाफी रहमतुल्लाह का तबसरा। और इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फइन्नहु बिमकानिन ला युद्रिकुहु फीहि अहदुन, जिस मकाम पर इमाम आजम अबू हनीफा पहुंचा है, फकाहत के अंदर कोई माई का लालवान नहीं पहुंच सकता। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह का फतवा और उनका मौकिफ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा गया, वो फरमाते लौलम अल्का अबा हनीफा, अगर मैं अबू हनीफा से मुलाकात न करता, लकुन तो बिदईयन, मुझे सुन्नत नसीब ना होती, मैं बिदती होकर मरता। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताज हैं, ये फरमाते लौला अल्का अबा हनीफा। और हजरत सुफियान इब्ने उयना रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये मुहद्दिस हरम है, ये मुहद्दिस हरम फरमाते हैं, मा मकलत ऐनी मिसला अबी हनीफा, अबू हनीफा जैसा इंसान मैंने कोई नहीं देखा। ये मुहद्दिसीन का तबसरा, ये फुकहा का तबसरा, फुकहा ये तबसरा करते हैं कि उन जैसा हमने कोई नहीं देखा, इल्म के अंदर बड़ी महारत रखते थे, बड़ी गहराई रखते थे, अल्लाह ने बड़ा उरूज अता फरमाया था, अगर आज कोई जाहिल खड़ा होकर उन पर बकवास करता है, इमाम आजम के खिलाफ तबर्राबाजी करता है, तो सिवा खसारे के और कुछ नसीब नहीं होता। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने नमाज के मसाइल को मुरतब किया, छोटे बड़े मसाइल सारे जमा कर दिए, जो इमाम साहब का दुश्मन है, जो फिका का दुश्मन है, उसकी नमाज के अंदर सकून कोई नहीं। कभी देख लो फिका के मुनकर की नमाज, मुनकर फिका की नमाज को देख लो, एक रकत भी सकून के साथ नहीं पढ़ सकता, एक रकत भी सकून के साथ नहीं पढ़ सकता। जिस तरह मैंने अर्ज किया,
کہ پورے بدن کے اندر خون سرایت کرتا ہے پوری دنیا کے ہر ہر فرد کے پاس امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی فقہ پہنچ چکی ہے. غیر مقلد سوال کرتے ہیں کہ تمہاری نماز فقہ حنفی کے مطابق ہے؟ جی ہے. تو امام صاحب سے امام صاحب کی فقہ سے پہلے جو لوگ نماز پڑھتے تھے دور پایا صحابہ اور تابعین کا دور پایا. جس طرح صحابہ اور تابعین کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اسی طرح نقل کرتی بس اتنی بات. صحابہ کے عمل کو نقل کر دیا. جب یہ نماز صحابہ کی ہے نماز پیغمبر کی ہے تو پھر فقہ حنفی کیوں کہتے ہو؟ توجہ توجہ توجہ. فقہ حنفی کیوں کہتے ہو؟ فقہ محمدی کہو فقہ صحابہ کہو. میں جمعے کے بعد اپنی لائبریری میں بیٹھا تھا ایک غیر مقلد اندر آ گیا اور پوری لائبریری کو بڑی غور سے دیکھ رہا ہے جس طرح کوئی کتاب تلاش کر رہا ہے. میں نے کہا کیا دیکھتے ہو؟ اور یہی چاہتا تھا کہ یہ پوچھے کیا دیکھتے ہو. کہتا ہے میں وہ کتاب نکال رہا ہوں وہ تلاش کر رہا ہوں جو امام ابو حنیفہ نے لکھی. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تمہارے امام نے کوئی کتاب. میں نے کہا پہلے وہ کتاب نکالو جو حضرت صدیق اکبر نے لکھی پھر میری لائبریری سے وہ کتاب نکالنا. یہاں نہ ملے تو اپنی لائبریری سے لے آنا جو حضرت فاروق اعظم نے لکھی تھی پھر وہ لے آنا جو عثمان غنی علی مرتضی شیر خدا نے لکھی پھر حضرت بلال حضرت امام حسن امام حسین ان کی کتابوں کو لے آنا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی باری تو بعد میں آتی ہے. اس دن سے میری لائبریری سے نکلا ہے آج تک دوبارہ لائبریری میں نہیں آیا. اعتراض کرنا آسان ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پھر فقہ حنفی کیوں کہتے ہو؟ دریائے راوی کا پانی. دریائے راوی نے بنایا نہیں پہنچایا ہے. راوی نے بنایا نہیں. یہ پانی وہی ہے جو بادلوں میں تھا پہاڑوں میں اترا اور پہاڑوں سے ہوتا ہوا پھر دریائے راوی میں آیا. تو اس کو دریائے راوی کا پانی اس لیے نہیں کہتے کہ دریائے راوی نے بنایا ہے. اس نے فقہ حنفی کو اس لیے فقہ حنفی نہیں کہتے کہ انہوں نے مسائل بنائے ہیں بلکہ انہوں نے مسائل پہنچائے ہیں. ان امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے راستے سے جو ہمیں مسائل ملے ہیں جو احادیث ملی ہیں جو مسائل ملے ہیں ان کو ہم فقہ حنفی کہتے ہیں. ان کو کیا کہتے ہیں؟ جیلم کے اندر ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے اور بڑا علم جھاڑا انہوں نے. کہتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ چار دریا ہیں. نہیں کہتا ہے چار دریا ہیں اور ایک ہی جگہ سے نکل رہے ہیں. یہ چاروں اماموں کو چار دریا کہتے ہیں. ہمارے اوپر اعتراض کر رہے ہیں. تو چار دریا ایک ہی مقام سے نکلتے ہیں. پانی ایک ہے چار دریاؤں میں منقسم ہو رہا ہے. کہتا ہے یہ غلط ہے. کہتا ہے یہ میں نے پانی چاروں دریاؤں کا چکھا ہر ایک کا ذائقہ الگ الگ تھا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابو حنیفہ کی فقہ الگ ہے مالک کی فقہ الگ ہے شافی کی فقہ الگ ہے ابن حنبل کی فقہ الگ ہے. کہتا ہے چاروں دریاؤں کا پانی چکھا چاروں دریاؤں کا پانی کا ذائقہ الگ الگ ہے. معلوم ہوتا ہے ان کے نکلنے کا مقام ایک نہیں ہے. آگے بڑے نعرے لگ رہے. ساتھی بھی پریشان تھے ہمارے کہ اس نے عجیب و غریب مثال دی ہے کہ ذائقہ الگ الگ ہے لہذا پانی ایک جگہ کا نہیں. میں نے کہا اس مولوی صاحب سے پوچھ لیتے کہ کتنے بھائی ہو. امید ہے چار پانچ تو ہوں گے. کوئی کالا ہوگا کوئی گورا ہوگا تو پوچھنا تھا تمہیں سے حرامی کون ہے حلالی کون. تم میں سے باپ کا کون ہے اور دوسرے باپ کا کون ہے؟ ایسا ہوتا رہتا ہے. ایک ہی باپ کی اولاد حلالی ہوتی ہے. شکلیں آپس میں نہیں ملتی. ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اور اگر چاروں اماموں کی فقہ بھی نہ ملے اور آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی عرض. ایک ہی کیاری کے اندر پھول اگتے ہیں خوشبو الگ الگ ہے
एक ही बाग का एक ही बाग है, एक ही जमीन है, एक ही पानी लगा है, हर पौधे का जायका उसके फल का जायका अलग अलग होता है। एक ही जमीन पर यहां नलका लगाएं, जमीन से पानी निकलता है, उसी जमीन से जायका और है। 1 किलोमीटर दूर लगा दें, पानी निकल रहा है, उसका जायका और है। कोई ये कहे कि इसका तो जमीन तैयार है, उसका आसमान से यार, कैसी अजीब बेअकली की बात की है। चार दरिया हैं, चार इमाम हैं, चार दरिया हैं, पीछे मरकज एक है। मरकज हम कहते हैं मस्जिद को, चार रास्ते जाते हैं, मस्जिद मंजिल है। मस्जिद क्या है? और चार रास्ते, चार मजहब हैं, चारों ने जाना मस्जिद में है। चारों ने कहां जाना है? रास्तों में इख्तिलाफ हो सकता है। मौलवी साहब कहते हैं ये रास्ता मुझे करीब पड़ता, मैं इधर से जाऊंगा मस्जिद। मैं कहता हूं नहीं, ये करीब है, मैं इधर से जाऊंगा। ये कहते हैं नहीं, ये ज्यादा महफूज भी है और बेहतरीन है, जा सकते हैं। तो रास्तों में तो इख्तिलाफ हो गया, लेकिन मंजिल में किसी को इख्तिलाफ? मंजिल एक है, चारों इमामों की मंजिल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और चारों के रास्ते अलग अलग हैं। और चारों रास्तों के अंदर इख्तिलाफ हो जाए तो मंजिल में इख्तिलाफ नहीं होता। ये चारों मजहब हैं, और मजहब का माना उलमा से पूछ लो, रास्ता होता है। मजहब ज़र्फ़ दसी गए, मजहब रास्ता, चलने की जगह, रास्ता। सहाबा का क्या मजहब था? सहाबा का मजहब क्या था? मैं क्या, कोई नहीं, सहाबा का मजहब कोई नहीं, मजहब इस्लाम नहीं था ना, ना ये दीन इस्लाम है। सहाबा का मजहब कोई नहीं, तवज्जो, मजहब कहते हैं रास्ते को, और रास्ते को, रास्ते की उसको जरूरत पड़ी है जो कुएं से दूर खड़ा हो, जो मंजिल से दूर खड़ा हो। मंजिल जिनकी गोदी में हो उनको रास्ते की जरूरत नहीं पड़ती, उनको रास्ते की जरूरत नहीं पड़ती। सहाबा हर वक्त पास है, उनको रास्ते की जरूरत, रास्ते की हमें जरूरत पड़ी है। एक रास्ते का नाम शाफी है, एक रास्ते का नाम मालिकी है, एक रास्ते का नाम हंबली है, एक रास्ते का नाम हनफी है। ये चारों क्या हैं? ये क्या हैं? चारों मजहब, चारों रास्ते हैं, मंजिल एक है। एक पांचवा आ गया, वो कहता है मैं इन रास्तों पे नहीं चलता, ये बंदों ने बनाए हैं, मैं खुदा के बनाए हुए रास्ते पे चलता हूँ। इस्लामाबाद जाना है, वो कहते हैं मोटरवे पे नहीं जाऊँगा, ये नवाज शरीफ ने बनाई है, ये इंसानों की बनाई हुई सड़क है, मैं खेतों पैलियों से होता हुआ इस्लामाबाद जाऊँगा, सड़क पर नहीं चलूंगा। ये इधर जो जीटी रोड जाता है, ये भी तो किसी इंसान ने बनाया था ना, तो बंदियां बनाई हुई सड़क, तो किसी खुदा दी बनाई हुई सड़क पर चलना। तो जो खेतों से चलता हुआ जंगलों से जाएगा सलामत पहुंचेगा, सलामत। जेड़ियां आप आवारा होइयां रोल मोइयां विच उजाड़ा, पंजाबी दा शेर है। जेड़ियां आप आवारा होइयां रोल मोइयां विच उजाड़ा, चोरां शेरां दे हाथ आईयां ते कुछ लुकमां बगयाड़ा। जो किसी के हाथ में हाथ नहीं देता और बंदे के बनाए हुए रास्ते पे नहीं चलता, भाई जो बंदों ने बनाया है वो भी सीधा जन्नत को जा रहा है, हजूर के दरवाजे पे जा। कुरान ने क्या कहा? वल्लदीना जाहदूर फीना, वल्लदीना जाहदू फीना लन्नहदीयन्नहुम सुबुल, सबील की जमा है, और सुबुल के ही रास्ते, सबील मालूम होता है कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए एक रास्ता जरूरी नहीं, कई रास्ते हो सकते। फरमाया हम अपने रास्तों की उसको हिदायत दे देते हैं, तो अल्लाह तक पहुंचने का एक रास्ता जरूरी नहीं है, कई भी हो सकते हैं। शाफी भी रास्ता हो सकता है, मालिकी हम्बली हनफी, ये सारे रास्ते हो सकते। लनहदियन्नहुम सुबुलना, एक जगह एक मौलवी साहब ने तकरीर की, आवाम को बड़ा खराब किया गुजरांवाला के करीब। हमने इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद के लिए आयतें पढ़ी, फ़सअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून व दीगर आयात पढ़ी। बाद में आ गया, कहता है अबू हनीफा जब कुरान उतर रहा था तो अबू हनीफा तो पैदा नहीं हुए थे, तो इन आयात से अबू हनीफा की तकलीद का हुक्म किस तरह साबित हुआ? आवाम से बड़ी दाद हासिल की।
उसके बाद मेरी वारी भी आ गई, मैं चला गया। मैंने कहा बात सुनो भाई, बड़े खुश हुए तुम ये सवाल सुन के। एक आदमी अपने बाप को जूते मार रहा था, दूसरा दौड़ के आया, उसने कहा देखो कुरान पाक में आ रहा है वला तकुल्लहुमा उफ इन वला तनहरहुमा, बाप को मारना नहीं चाहिए। वो आदा जदन मेरे ये ऐतां नाजिल हुई सन मेरा अब्बा पैदा नहीं होया सी। ये ऐतें उस शख्स के बारे में है जब कुरान उतर रहा था और जब मेरा बाप उस वक्त था ही नहीं, तो ये मेरे बाप के मुतल्लिक किस तरह हो सकती हैं। तीसरा हनफी आ गया, उसने कहा जालिम बाप के अदब का हुक्म है जिस दौर में आए, बाप के अदब का हुक्म है जिस इलाके में आए, बाप के अदब का हुक्म है जिस शहर में आए, बाप के अदब का हुक्म है जिस जहान में आए, जिस दौर में आए। हम कहें कि मुजतहिद की तकलीद का आर्डर है जिस दौर में आए, मुजतहिद की तकलीद का हुक्म है जिस दौर में आए। जरूरी नहीं कि जब कुरान उतर रहा हो उसी वक्त वो मौजूद हो, बाद में हो तब भी कुरान का हुक्म उस पर आ सकता है। बात समझ आई भाई? इमाम आजम को इमाम आजम क्यों कहते हैं? तमाम इमामों से बड़ा, तमाम इमामों से बड़ा। तो इमाम आजम इमामों से बड़ा, ना सहाबियों से ना नबियों से। इमाम आजम उस दौर के जो इमाम थे उनके दौर के उनमें सबसे। एक मस्जिद के अंदर दो हाफिज साहब हों तो मैं लड़के को भेजूं बड़े हाफिज साहब को बुला कर लाओ, बड़े हाफिज साहब को बुला कर लाओ, तो बड़े हाफिज साहब या बड़े कारी साहब को बुला के लाओ। अच्छा, एक मदरसे के अंदर कई उस्ताद होते हैं और किसी उस्ताद के बारे में लड़के ये लफ्ज बोलते हैं बड़े उस्ताद जी, बड़े उस्ताद जी। तो मैं आके पूछूं कि तुम्हारे बड़े उस्ताद जी कहाँ हैं, तो वो कहे बड़े उस्ताद तो सारी कायनात के हजूर पाक है, तुम किसको पूछते हो? तो बेवकूफ दिया पुत्रा, जो तुहाडे मदरसे वड्डा है उहदा पूछना। रब रुसे ते मत खुशे, वो बड़े हाफे जी से मुराद है जो मस्जिद में कारी साहब दो रहते हैं उनमें से जो बड़ा है, बड़े कारी साहब से मुराद जो यहां कारी साहब रहते हैं उनमें से जो बड़ा है। तो इमाम आजम से मुराद जो उनके दौर के इमाम थे। मैं इनके मौलवियों के नाम जमा किए, किसी के नाम के साथ लिखा है मुफ्ती आजम, किसी के नाम के साथ मुनाजिर है, किसी के नाम के साथ मुहक्किक आजम। मैं के मुहक्किक आजम भी हजूर पाक ने, तुझे मुशरिक हो। मुहद्दिस आजम हजूर अलैहिस्सलाम है, मुफ्ती आजम भी हजूर पाक, और नजरान के ईसाइयों के साथ हजूर ने मुनाजरा किया था, मुनाजिर आजम भी हजूर अलैहिस्सलाम। अब वो कहेंगे नहीं नहीं नहीं, हमारी मुराद ये है कि इस दौर के जो मुनाजर हैं उनमें से बड़े हैं। तो हम कहेंगे वहां यहां मुनाजिर आजम, मुफ्ती आजम, मुहक्किक आजम, मुहद्दिस आजम, शेखुल हदीस आजम, अगर इस दौर के साथ तकाबुल है तो इमाम आजम अबू हनीफा कभी हजरत मोहम्मद मुस्तफा के साथ नहीं है, अपने दौर के इमामों में से इमाम आजम, अपने दौर के इमामों में से। फिर कहते हैं शिर्क है इमाम आजम कहना। सलात और रसूल सादिक सियालकोटी की, उसके अंदर चार मकाम पे उसने मेरे इमाम को इमाम आजम लिखा। कितने मकाम पर? अबू हनीफा सीने ते चढ़िया बैठा है ला के लिखा, चार मकाम पर इमाम आजम लिखा। ऊपर से मुबशर रबाना आया, जबैर उल्लू जई, ये अली सही है, ये दोनों आए, उन्होंने कहा ये इमाम आजम निकालना, दो जगह निकाल दिया, दो जगह फिर भी खड़ा है। मैंने पूरी किताब का मुताला किया, दो जगह से निकाला, दो जगह फिर भी खड़ा है। मैं कहता हूं चलो तुम्हारा बड़ा पूरा मुशरिक था, आधे मुशरिक तो तुम भी हो। फतावा सनाइया के अंदर जा बजा इमाम आजम का लफ्ज आ रहा है, फतावा बरकातिया के अंदर जा बजा इमाम आजम का लफ्ज आ रहा है, फतावा नसीरिया के अंदर जा बजा इमाम आजम का लफ्ज आ रहा है। ये नहीं तो मजबूर हो, इनसे पहले अलामा साबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तज़किरतुल हुफ्फाज़ में इमाम आजम अबू हनीफा को इमाम आजम लिख चुके हैं। एक अरबी आया त्यूनस, आलिम था मेरी मस्जिद में, मेरी उससे गुफ्तगू है, मैंने कहा मा तकूलु फी अबी हनीफा, कहता है अकूलु हुवा इमामुल आजम।
यकूल उलमा इंदना हुवल इमाम आजम, हमारे उलमा भी कहते हैं कि वो इमाम आजम है, हम भी कहते हैं इमाम आजम है, जो चाहो कर लो, इमाम आजम ही है। और मौला जकरिया रहमतुल्लाह अलैह की किताब पर बड़ा गुस्सा निकाला जा रहा है, फजाइल आमाल पर बड़ा ही गुस्सा है। और भाई मैं मौला जकरिया का फैज फैलता जा रहा है, तकलीफ तुझे क्यों है? तकलीफ तबलीग का काम जितना बढ़ता जा रहा है, हजरत की किताब उतनी पढ़ी जा रही है, हर घर में पढ़ी जा रही है, हर मस्जिद में पढ़ी जा रही है, हर मकाम पे, दुकानों पे, स्टेशनों पर, जहां जमात जाती है, रुकती है, तालीम करती है, किताब मौला जकरिया की है, इसको तकलीफ होती है। मैं कहता हूं तू स्पीकर खोल के हजरत को गालियां दे, बक बक कर, उल्टा लटक जा, मर जा, थक जा, हजरत का फैज जारी रहेगा। मौला जकरिया रहमतुल्लाह का फैज जारी रहेगा, और तेरे कहने से ये रोक नहीं सकता, ये चलता रहेगा। है कि इसके अंदर ज़ईफ हदीस है, क्या है, कितनियां कोई पता नहीं, सलात और रसूल के अंदर जो सादिक शालकोटी गैर मुकल्लिद ने लिखी है, उस किताब के अंदर अब्दुल रऊफ गैर मुकल्लिद ने कहा 84 हदीस है ज़ईफ। कितनी? एक और शेर उठा वो बशर रबानी, उसने कहा ये 84 ज़ईफ हो, इनको किसी तरह ठीक करना चाहिए, इनको सही करना चाहिए। उसने जोर लगाया उसी किताब पर और आखिर में लिखता है 100 हदीसें ज़ईफ। लेने के देने पड़ गए। और मैं आके एक वनजारी जानी पई आई, शेर दुते वंगा लाए के चूड़ियाँ, तो पुला साला को डंडा लाए के खलोता, तो शेरे डंडा मारिया ना उस छाबे दे बेच जोर डाल, वो बीबी ऐ की चीज़ है, तो बीबी आ दिया जे एक होर लग गया तो कुछ भी नहीं, एक होर लग गया था, एक बोली थोड़ी बहुत समझते हो कोई, ये एक और लाग गया तो कुछ भी नहीं। एक उठिया शेर उस 84 ज़ईफ की थी, दुआ उठिया उस 100 कर छोड़ियों, तो तीजा शेर उठ गया तो कुछ भी नहीं। फजाइल अमाल के अंदर हदीस ज़ईफ है, ये फजाइल अमाल है, फजाइल अमाल मसाइल नहीं, फजाइल उसका नाम तो पढ़, और फजाइल के अंदर ज़ईफ हदीस चलती, मुतबर है उलमा से पूछ, और तेरी नमाज के मसाइल में सही। और लिखा है ना जहां हदीस आती है कि जहां तुम्हारा नजर यहां सजदा करना है वहां नजर रखो, ये अलामा साहब लिखते हैं ये हदीस ज़ईफ है। मैं कह अच्छा इसे वास्ते कुरान आदा कूमू लिल्लाह कानतीन, ए आदिन कूमू लिल्लाह आकेडीन, ओए आकेडीन नहीं होए कानतीन होए, काने तीन खुशू खुजू के साथ खड़े हो जाओ। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया यकून फी आखिर समाने दज्जालूना कज़्ज़ाबूना, मुस्लिम शरीफ चल देख सफा नंबर 10, हजूर ने फरमाया यकून फी आखिर समाने दज्जालूना कज़्ज़ाबूना, आखिरी दौर के अंदर दज्जाल आएंगे, कज़्ज़ाब आएंगे। निशानी क्या होगी? यातूनकुम मिनल अहादीस, जब भी बात करेंगे हदीस की करेंगे, होंगे झूठे, नाम हदीस का लेंगे। मिनल हादीस, मिनल मिन पर गौर कर, मिन पर यातूना को मिनल हादीस, हदीसें थोड़ी होंगी शोर ज्यादा होगा, मिन तबीजिया यातूना को मिनल हादीस, कैसी हदीसें पेश करेंगे? बेमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम, न तुमने सुनी होगी न तुम्हारे बाप दादा ने सुनी। क्या करें फिर हम? इयाकुम व इयाहुम, हजूर ने फरमाया उनसे बच के रहना, उनसे हजूर का पैगाम सुना रहा हूं, जो हदीस का नाम लेकर प्रोपोगंडा करेंगे झूठे होंगे, उनसे उन इयाकुम वाइयाहुम, क्यों ला युसिल्लूनकुम वला युफ्तिनूनकुम, वो तुम्हें गुमराह ना कर दें, तुम्हें फितने में ना डाल दें। गुमराह भी होंगे, फितनाबाज भी होंगे, बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें करेंगे, हदीस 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 हदीस। एक आदमी मुझे कहता है जुराबों पर मसा होता है, मेरे का नहीं होता, तो सर्दी है, मैं कह इस्तंजे वाले जाते भी सर्दी है। उत्ते भी उत्तों ही हाथ फेर लिया करो ताकि पूरी मसीह ते बदबू आवे, मसलक है लदी जिंदाबाद। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह की फिका से कयामत तक ये लोग बरी नहीं हो सकते। टाउनशिप के मुनाजरे के अंदर मैंने 9 मौलवियों को चैलेंज किया, सामने बैठे हुए थे, मैंने कहा 2 रकत नमाज
मैं सवाल करता हूं, तुम दो रकत नमाज नफल का हर रुकन हर अमल हदीस से साबित कर दो, आज के बाद मैं तुम्हारा हूं, आज के बाद मैं तुम्हारे साथ हूं। मुनाजरा भी नहीं करते, मैं तुम्हारे साथ हूं। हुआ क्या, नीचे से जिस तरह मैं हम पढ़ रहे साहबा किसी तरह नमाज पढ़ते, तो फिर तुमको कैसे नहीं दी? मैंने कहा इमाम आजम मौलाना उकाड़वी साहब मौलाना अनवर उकाड़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह दामत बरकातो हम बात सुना रहे थे, एक दफा इनके नजदीक खस्सी बकरे की कुर्बानी नहीं होती। मैं शेख पूरा तकरीर कर रहा था, एक आदमी ने सवाल कर लिया, खसी जानवर की इनके नज़दीक कुर्बानी नहीं होती। मैंने कहा इसकी वजह मुझे अब समझ आई है काफ़ी दिनों के बाद कि खसी जानवर की कुर्बानी नहीं करते, खसी जानवर इनके नज़दीक कपूरे हलाल हैं। तो खसी के छोटे हो जाते हैं, नाश्ता नहीं बनता, इस वास्ते कहते हैं कि खसी जानवर वो बूरे वाले के अंदर। एक कसाई के पास रोजाना है गैर मुकल्लद आता, खुशी लेकर चला जाता, ए मेरे वास्ते रखा कर। मौलाना अनवर साहब ने उसको तीसरे दिन समझा दिया, उसने वो तीसरा भी साथ रख दिया। उसका कपूरे उसका सारा सेट खराब नहीं करना, सारे ले जा लेने पूरा सेट, अद्धे अद्धी चीज ले जावे तो साढ़ा तीजा लवे को की करो। हाय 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 आधा तेन समझाया कैसे, उसका जिस भी समझाया साढ़ा सेट खराब नहीं कर ले जा। ये इमाम आजम अबू हनीफा से मुकाबला करने वाले लोग, जात दी कोट किरली ते शतीर नाल जफे। हदीस पढ़नी तुझे आती नहीं है? मेरे मुनाजरे सुनकर देखो, मसूद रेहान से ले लो मुनाजरे, इसके पास पड़े हुए हैं। मैंने इनके मुनाजरीन की वो गत बनाई है, इन मंजी ठोकी है जिसमें ठोकने का हक कौन था। इतनी इबारत गलत, अरबी भी पढ़नी नहीं आती। एक वो मुनाजिर साहब से, शायद आपने सुना है मुनाजरा, वो सहाबा को पढ़ता सुहाबा। मैं कि कितना सुहागा ही ना आख दें सुहाबा। मैंने कहा यह लफ्ज सहाबा है या सहाबा है, उलमा से पूछ लो। जिसने ये मेरा मुनाजरा सुना है उसने, कहता कहाँ लिखा हुआ है? मैंने कहा ज़ियाउन नुजूम हाशिया सुल्लमुल उलूम, सुल्लम मंतिक की किताब है, उसके हाशिया मैंने जब पढ़ा था, उसके बाद मैंने पढ़ाई नहीं, मुझे याद नहीं, लेकिन वो मुझे पूरी बात इबारत याद। मैंने वहां लिखा हुआ है सहाबा है या सहाबा सुहाबा बे जम्मे स्वाद गलत है। ओनू की पता बे सुल्लम उलूम की शायद। मैं मुनाजरा करने के लिए गया मामू कांजण में, मौलवी साहब सामने आकर बैठे, इबारत गलत पढ़ी। मैंने कहा ठीक पढ़ो है, कंबिया शंबिया फिर कोई पढ़ी अगर ठीक है। जब तीसरी दफा मैंने कहा, कहता मौलवी जी मैंने इदा दी आँदी है पढ़नी, सुननी तो मौलवी जी मैंने इदा दी आँदी। एक और लफज गलत पढ़े, मैं क्या इन लफज क्यों पढ़े? अदा ढुकदा इदा ही, ढुकदा इदा ही है, समझ आया लफज भाई? फबदा ही में सजदा फबदा ही में, ए हाल है। अरबी तुम्हें आती नहीं है और कुरान पंजाबी में वसाबरीन होते वसाबरात। गैर मुकलद कहने लगा हमारी तर्ज भी हदीस पाक में है, ले तर्ज भी भला लिखी जाती ये जी ई ई ई ई ई ई ई जे बुए ते मंगण वाला नहीं आंदा डौरू वाला, ये तर्ज भी भला लिखी जाती है? कहता हां। मैंने कहा मैं एक लफ्ज मुंह से बोलता हूं तो लिख। कहता ये तो नहीं, तो मैंने पता तर्ज किस तरह लिखी, ऐसे पागल है? वो तर्ज भी भला लिखी जाती है, तर्ज को नबी के जिम्मे लगा रखा था, हजूर की यही थी ये मेड इन कामों की, और ये कामों की से आई है, मदीने से नहीं आई। मदीने वालों के साथ तुम्हारी तर्ज नहीं मिलती, ना तुम्हारी तर्ज मिलती है ना तुम्हारी गर्ज मिलती है, उनकी गर्ज और है तुम्हारी और है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए। ये जिन लोगों ने भाई जलसे का प्रोग्राम किया है ये फारूक इलेक्ट्रॉनिक वाले, अल्लाह ताला इनके कारोबार में जान में बरकत अता फरमाए और इन नेक कामों में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। आप हजरात में से जितने सुनने आए बैठे, अल्लाह ताला आपका बैठना सुनना कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सल्ली अलैहि अर्ज अल्लाहुम्मा रज़क़ना इत्तिबाल असलाफ।
इत्थे आमीन उच्ची आखनी है। अल्लाहुम अरज़ुक़ना इत्तिबा अल असलाफ, अल्लाहुम अरज़ुक़ना इत्तिबा अकायद अहले सुन्नत वल जमात, अल्लाहुम अहयना अला अकायद अहले सुन्नत वल जमात, अल्लाहुम अमितना अला अकायद अहले सुन्नत वल जमात, अल्लाहुम महफ़ज़ना मिन फ़ुतूरिल मुल्हिदीन, अल्लाहुम महफ़ज़ना मिन ग़ुरूरिल मुस्तशरिक़ीन, अल्लाहुम महफ़ज़ना मिन शुरूर ग़ैरिल मुक़ल्लिदीन वल ममातीशीन। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल ख़ल्क़ी।